Yadrugo Namaskara. So guys, welcome to HS Academy. In this video, we are going to cover our first element. The name of this element is learning from incidents. As yesterday I told the schedule, like जो हमारा schedule होने वाला है जिसमें like हम लोग का 20 element है. We have 20 elements to study inside oil and gas operation safety. That is our series name. Okay, तो 20 जो element था वो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी कल बता दिया थ्रू अ सेपरेट वीडियो. ओके, बट हियर फ्रॉम टुडे इटसेल्फ वी आर गोइंग टू स्टार्ट अवर सीरीज. लाइक फर्स्ट एलिमेंट वी आर गोइंग टू स्टार्ट टुडे. ओके, सो द नेम ऑफ फर्स्ट एलिमेंट इज लर्निंग फ्रॉम इंसिडेंट. इट मीन्स पास्ट इन द हिस्ट्री. वॉट एवर द इंसिडेंट्स हैपन, लाइक पहले बहुत सारा ऑफ शोर में ऑयल एंड गैस में इंसिडेंट हुआ है, आपको पता है पाइपर अल्फा हुआ है, ठीक है, उसके बाद डीप वाटर होराइजन बहुत सारा हुआ है, ठीक है. तो उनसे हम जो हम लोगों ने लर्न करा है या फिर उसे लर्निंग लेना क्यों जरूरी है, वो सब हम आज के इस पर्टिकुलर एलिमेंट में सीखेंगे. वी आर गोइंग टू लर्न दैट व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट टू लर्न फ्रॉम पास्ट इंसिडेंट दैट वाज हैपन इन ऑयल एंड गैस इंडस्ट्रीज दैट वी आर गोइंग टू लर्न. ओके, नाउ मॉर्निंग इटसेल्फ, मॉर्निंग में मैंने एक पोल डाला था, ठीक है, जिसमें मैंने पूछा था कि भाई आप लोगों को लाइव क्लासेस से आना सीखने का अच्छा रहेगा या फिर अपना ये वीडियोज के थ्रू. सो लॉट ऑफ पीपल्स हैव कमेंटेड दैट we want a video, it may be like 45 minutes, 1 hour, doesn't matter, but we want a video instead of a live class. So we'll be starting that through a video itself. So videos hi milega aapko and I'll put full effort from my side. Try karunga ki aaj ka like ek jo class rahega, it may be like 1 hour, not more than 1 hour, approximately 1 hour, 15 minutes like that. Okay, so isme main ek element cover kar dunga, like within a duration of 1 or 1 and a half hours, I can cover one single element. Okay. So let's start this amazing class. I expect that all of you will be having a notebook and a pen so that you can write all the main points, whatever I'm telling you for the exam perspective. Okay, let's start that. Okay. All right. So this is our chapter number first. What is that? Chapter number one, or you can call it element number one. Here we are going to study about guys learning from incident. Okay. Now, incident, accident and near miss. You already know. आप लोग को इस theme में difference पता है. Accident क्या होता है, incident क्या होता है, near miss क्या होता है. तो इसे explain करने की जरूरत नहीं अपने को, ठीक है. कोई भी एक ऐसा incident या फिर accident जो previously हुआ है oil and gas industries में, हमें उसे learn करने की क्या जरूरत है, ठीक है. इस particular chapter का मतलब ये है. Why there is a necessity to learn about the previous incident that was happened in the past itself. सो नाउ लेट्स डिस्कस. फर्स्ट ऑफ ऑल बात कर लेते कि इस पर्टिकुलर चैप्टर और एलिमेंट के अंदर हम क्या क्या एक्चुअली पढ़ने वाले हैं, व्हाट इट इज अबाउट. सो नाउ ये जो पर्टिकुलर एलिमेंट है दो पार्ट में डिवाइडेड है, जैसे कि आप देख सकते हो, एलिमेंट नंबर 1.1 एंड एलिमेंट नंबर 1.2. सो फर्स्ट वन इज गोइंग टू कवर दीज ऑल थिंग्स, लाइक व्हाई एक्सीडेंट एंड इंसिडेंट शुड बी इन्वेस्टिगेटेड, आफ्टर दैट व्हाट आर द लीगल रीजंस फॉर इन्वेस्टिगेटिंग इंसिडेंट्स, फाइनेंशियल रीजंस, other reason for investigating accident and incident, categorizing incident, near miss, training for investigation team. देखो कैसे है ना, simply बोलता हूँ, ये जो first वाला आपका element होने वाला है ना 1.1.1, तो ये आपने आयुष में बहुत बार cover करा होगा. आप आयुष का book देखना, उसी से similar match करेगा. Just चीज़ें क्या हैं, इन लोगों ने थोड़ा बहुत जो होते हैं ना उसको oil and gas के term में दे दिया. Like कोई accident होता है, generally हम क्या बोलते हैं भाई, एक बंदे ने tool चलाया, कुछ उसकी आंख में चले गया. Okay, so this is called accident. But here what is happening is they are just relating their accident with the oil and gas industries. Like for example, a person is doing a welding in a particular petrol tank or any sort of like oil and gas tank. Okay, accident happened, they have related with that. So totally this particular, whatever the examples, whatever the theories that I will be telling you inside, it is totally directly or indirectly related to oil and gas industry. All right. So this is the first element that will be very easy. Okay, we will not be discussing each and single point because this video will become like 1 se 2 ghante ka ho jayega. So it doesn't matter. Okay, main conceptual, we will discuss only conceptual terms. Like jo concept basis hai na, usse hum discuss karenge achhi tarike se taki exam mein aapko koi issue na aaye. Because aapko pata hai, if you are going by mug up means there is no benefit at all. So now let's further proceed. Element number 1.2, हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे द इम्पोर्टेंस ऑफ लर्निंग लेसन फ्रॉम मेजर इंसिडेंट्स, मैनेजमेंट कल्चर एंड टेक्निकल फेलियर्स दैट मे लीड टू सच इंसिडेंट्स. ओके, अब जो भी इंसिडेंट पास्ट में हो चुके हैं तो उनमें क्या क्या इशूज रहे थे, उनमें मैनेजमेंट के क्या इशूज थे, कल्चरल क्या इशूज थे, टेक्निकल फेलियर्स क्या हुए, ठीक है, तो वो हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे, ठीक है. तो एलिमेंट में 1 में 1.1 थोड़ा बड़ा है, 1.2 थोड़ा सा छोटा है. ओके, नाउ यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है एलिमेंट नंबर 1.1, दैट इज इन्वेस्टिगेटिंग इंसिडेंट्स, इफेक्टिव आइडेंटिफिकेशन ऑफ द रूट कॉज एंड मेकिंग रिकमेंडेशन फॉर इम्प्रूवमेंट. इन्वेस्टिगेटिंग इंसिडेंट्स क्या होता है, इंसिडेंट को इन्वेस्टिगेशन करना क्या होता है,
ठीक है, उनके रूट कॉज को किस तरीके से इफेक्टिवली हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, आइडेंटिफाई करने के बाद किस तरीके से रिकमेंडेशन हम दे सकते हैं, बिकॉज रिकमेंडेशन देना भी एक बड़ी बात है। जनरली हम सेफ्टी प्रिकॉशन पढ़ तो लेते हैं, लेकिन एक्चुअल लाइफ में जब जाते हैं ना, व्हेन वी आर गोइंग टू एक्चुअल लाइफ, इट इज़ वेरी टफ टू इंप्लीमेंट दिस सॉर्ट ऑफ प्रिकॉशंस और सेफ्टी रिकमेंडेशन दैट वॉट एवर वी हैव गिवन। ओके, सो विल स्टडी यू। फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाई एक्सीडेंट एंड इंसिडेंट शुड बी इन्वेस्टिगेटेड। गाइस सी, सिंपल सिंपल कॉन्सेप्ट, यू डोंट नीड टू लाइक थिंक अबाउट वेरी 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 बिग थिंग्स। यू नो ऑलरेडी दैट व्हाई वी नीड टू इन्वेस्टिगेट इंसिडेंट एंड एक्सीडेंट्स, बिकॉज ऑफ थ्री रीजन्स, सोशल, मोरल, लीगल और फाइनेंशियल। ओके, सोशल मोरल, वॉट इज दैट सोशल मोरल? इफ यू आर गोइंग टू एनी वर्क प्लेस, लाइक फॉर एग्जाम्पल माई, आई एम वर्किंग इन हनीवेल। ओके, सो वाई आई एम गोइंग टू वर्क इन माई कंपनी? बिकॉज इट इज प्रोवाइडिंग मी सेफ इन्वायरमेंट। इफ द एन्वायरमेंट इज नॉट सेफ, कंपनी इज टेलिंग मी यू नीड टू वर्क ऑन रनवे व्हेन द एयरक्राफ्ट इज कमिंग, सो विल आई गो? नो, बिकॉज इट इज नॉट सेफ, दैट मच माइंड आई ऑल्सो हैव। ओके, इट्स अ कॉमन सेंस ओनली। सो दैट्स वाई द कंपनी इज प्रोवाइडिंग अ वेरी सेफ इन्वायरमेंट, बिकॉज इट इज द लीगल, इट इज द मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द कंपनी टू प्रोवाइड अ सेफ इन्वायरमेंट टू ऑल इट्स एम्प्लॉयज, अल्टीमेटली। नो, सो दैट इज वन ऑफ द रीजन वाई वी शुड इन्वेस्टिगेट दिस सॉर्ट ऑफ एक्सीडेंट एंड इंसिडेंट। ओके, आफ्टर दैट लीगल रीजन्स आर ऑल्सो दैट, इफ यू विल नॉट इन्वेस्टिगेट देर विल बी सम लीगल प्रॉब्लम्स। ओके, आफ्टर दैट फाइनेंशियल ऑल्सो, लाइक रिलेटेड टू इंश्योरेंस एंड ऑल। Okay, so now what they are telling is there are two reasons why accident and incident should be investigated. First of all, the first reason is to determine their cause. It means generally they have mentioned here three reasons or two reasons. First of all, you need to identify what is the cause. See here, simple make it. Two reasons are there why we need to investigate accident and incidents. First of all, cause identification. Okay. वट वॉज द रीजन, कारण मतलब क्यों हुआ एक्सीडेंट और इंसिडेंट, उसके पीछे का कारण क्या था वो हमें पता लगाना है, ठीक है। दूसरा रीजन ये हुआ टू अवॉइड द रीअकरेंस। वॉट इज दैट? अब रीअकरेंस माने क्या होगा? रीअकरेंस माने होगा कि वो जो एक्सीडेंट इंसिडेंट हुआ है वो सिमिलर टाइप का इन द फ्यूचर ना हो। वैसा कुछ नया हुआ तो समझ में आता है, ठीक है ये फेलियर था भाई इसकी वजह से हुआ, लेकिन जो पहले ऑलरेडी हो चुका है वही होगा, इट डजंट मेक सेंस। ओके, सो देर आर टू मेन रीजंस ओनली व्हाई वी नीड टू इन्वेस्टिगेट एक्सीडेंट एंड इंसिडेंट। फर्स्ट ऑफ ऑल टू अवॉइड द रीअकरेंस, एंड सेकंड इज टू फाइंड द कॉज। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हमें कॉज पता चल गया तो हम उसे उसकी रीअकरेंस को ऑटोमेटिकली रोक सकते हैं, ठीक है। नाउ अब यहाँ पे उन लोगों ने कुछ नॉर्मल ज्ञान दिया हुआ है, वो थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, ओनली सिंपल नॉलेज नाउ दे हैव गिवन। ओके, बट द मेन पार्ट इज दैट दिस इज द कॉन्सेप्ट दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड। ओके, आई एम हाईलाइटिंग द कॉन्सेप्ट विच यू शुड कीप इन माइंड, एंड द अदर स्टोरी पार्ट दैट आई विल टेल यू इन अ स्टोरी फॉर्म। ओके, दिस पार्ट सी, दिस इज अ कॉन्सेप्ट व्हाई इट शुड बी इन्वेस्टिगेटेड, बिकॉज ऑफ टू रीजंस, टू आइडेंटिफाई द कॉज, टू अवॉइड द रीअकरेंस, दैट इज द कॉन्सेप्ट, कीप इन माइंड। सेकंड, नाउ दे हैव गिवन सम स्टोरीज लाइक इन्वेस्टिगेशन शुड नॉट बी यूज टू ब्लेम ईच अनदर। जनरली कैसा होता है ना, हम लोग इन्वेस्टिगेशन करने के लिए जाते हैं, कोई हमसे पूछता है सर क्यों कर रहे हो इन्वेस्टिगेशन, नहीं हम लोग पहले पता लगाएंगे भाई जिसने इन्वेस्टिगेट कर मतलब जिसने करा है ना एक्सीडेंट इंसिडेंट उसको हम ब्लेम करेंगे ताकि हमें पता चल जाए इसने करा है, और उसे बार बार हम कहते रहे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अल्टीमेटली जो इन्वेस्टिगेशन हो रहा है उसका एक एम रहना चाहिए कि भाई हम किसी को ब्लेम नहीं करेंगे, वॉट आर द रीजन वी विल वर्क ऑन दैट इंस्टेड ऑफ ब्लेमिंग समवन। ओके, keep in mind whenever you are investigating any sort of accident incident you need to make sure that you should deliver this message that the purpose of this particular investigation is to identify the cause not to blame anyone, because pehle hi aap keh doge na ki bhai hum blame karne wale hain aisa karne wale koi nahi batane wala, faltu ka time sab aapka bhi waste hoga uska bhi waste hoga koi nahi batayega, simple reason hai, theek hai। अब उसके बाद अगेन इन लोगों ने फिर नॉर्मल वो देखा है कि भाई हर जगह पे हजार सनरिस्क रहते हैं, देर आर हजार सनरिस्क एवरीवेयर प्रेजेंट, सो दैट इज नॉट रिक्वायर्ड, आई डोंट थिंक सो दिस इज दिस पर्टिकुलर पार्ट इज रिक्वायर्ड, बट कीप इन माइंड क्वेश्चन कैन जनरेट फ्रॉम दिस पर्टिकुलर पार्ट। ओके, कीप इन माइंड आफ्टर दैट इन्वेस्टिगेटिंग दिस वन आई एम रीडिंग। ओके, इन्वेस्टिगेटिंग डेंजरस इंसिडेंट एंड रेक्टिफाइंग द कॉज सच एज एस्केप ऑफ फ्लेमेबल वेपर कुड प्रिवेंट सी एस्केप ऑफ फ्लेमेबल वेपर As I told you, oil and gas industry is here, it is occurring. Could prevent a reoccurrence with potential catastrophic results, thus averting the cost of repairs and replacement and loss of revenue as well as potential injuries. Just example. Okay. Okay. Now, apart from that, there's two reasons. There are some more reasons are also there. Okay, that you can keep in mind. If a question is asking to you, tell us two reasons why we need to investigate accident and incident, then you can write these two reasons. But if it is asking more than two reasons, then you can jump to this particular part. Okay, so now let's study that what they are telling. The information and insights gained from an investigation of accident and incidents are invaluable. The following are the examples of kind of things to be expected when a thorough investigation is conducted. Now
क्यों एक्सीडेंट एंड इंसिडेंट इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए उसके कुछ इन लोगों ने कारण बता रखे, थोड़ा जल्दी जल्दी इसको देख लेते हैं ठीक है, कैसा कैसा क्या है, हाउ एंड वाई एक्सीडेंट हैपन्ड, समझने के लिए क्यों एक्सीडेंट हुआ, वाई एक्सीडेंट हैपन्ड, व्हाट वाज द लाइक चेन ऑफ इवेंट्स बिहाइंड द एक्सीडेंट टू गेट अ बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द एक्सीडेंट एंड इंसिडेंट. ओके, सेकेंड इज दैट वॉट वर्किंग प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्चुअली आर देयर. ओके, देखो पेपर में डॉक्यूमेंट अलग चीज़ होती है हर कंपनी में, इन एवरी कंपनी देर इज अ डिफरेंट थिंग दैट इज रिटन इनसाइड अ पेपर, बट वॉट इज एक्चुअली हैपनिंग इन अ वर्क प्लेस एट अ ग्राउंड लेवल दैट इज डिफरेंट. ओके, सो टू आइडेंटिफाई वॉट एक्चुअली इज गोइंग ऑन ऑन टू द फील्ड लेवल, टू आइडेंटिफाई दैट वी नीड टू कैरी आउट द इन्वेस्टिगेशन. गॉट इट? ऑल राइट. थर्ड वन, हाउ एक्सपोजर टू कंडीशंस नॉइज कोल्ड हीट और सब्सटेंसेज मे अफेक्ट द हेल्थ ऑफ एम्प्लॉयज. दिस इज द एडिशनल पॉइंट, लाइक when we are doing investigation, ultimately we will be measuring a lot of parameters. So at that time you can understand that like various factors in a workplace, like temperature, humidity is there, cold is there, hot is there, how these sort of factors are affecting the worker's health portion also you can cover inside that. Okay, after that, weakness of faults in production system whereby certain scenario of exposure. देखो एक पता इससे फायदा क्या है इन्वेस्टिगेशन एक्सीडेंट इंसिडेंट इन्वेस्टिगेशन करने से, कि आपके जो एक्चुअल कंट्रोल मेजर्स है ना जो आपने अभी फील्ड पे लगा रखे हैं उनकी इफेक्टिवनेस का पता चल जाएगा. ठीक है, आप गए, आपने एक मशीन है उसमें 5 गार्ड लगे हुए हैं, इफ इन अ मशीन 5 गार्ड्स आर देयर, डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ गार्ड बिकॉज दैट अ पर्टिकुलर मशीन इज अ वेरी कॉम्प्लेक्स मशीन. ठीक है, अब उस मशीन पे एक्सीडेंट हो गया तो ऑब्वियसली अगर एक मशीन पे एक्सीडेंट हो रहा है तो आप उसके प्रोटेक्शन सिस्टम देखोगे, यू विल वेरीफाई द प्रोटेक्शन सिस्टम, मे बी ड्यूरिंग योर वेरिफिकेशन यू मे फाउंड सम ऑफ द फॉल्ट विच इज ऑलरेडी एक्सिस्टिंग इन दिस आउट ऑफ जस्ट कंसिडर 3 or 4 गार्ड्स. ओके, सो वैन यू आइडेंटिफाई दैट, दैट्स एडिशनल पॉइंट फॉर यू बिकॉज मे बी 3-5 गार्ड्स आर देयर, वन टाइम वन गार्ड इज हैव डन एक्सीडेंट. ओके, मे बी इन द नेक्स्ट अपकमिंग 4-5 मंथ दिस अनदर गार्ड 4 गार्ड्स मे ऑल्सो कॉज द प्रॉब्लम. ओके, सो एट द इनिशियल स्टेज, इफ एट दिस पर्टिकुलर स्टेज इटसेल्फ इफ यू हैव आइडेंटिफाइड द प्रॉब्लम वी आर बिकॉज ऑफ दैट गार्ड the problem occurred, you may also look out for these 4 guards also, and if any problem found you can solve them, you can prevent 4 accidents that will be happening in the future. All right, I hope you understood that. An investigation can highlight weakness in existing areas to review and supplement them in order to prevent. Okay, all right, whatever there is control measures, as I told you, whatever the control measures that we have implemented, they may suggest any sort of like additional control measures. Okay, oh, I think we have gone a bit different. No issues, that is simple. It's simple, yeah. As I told you, legal is there. See, legal is there, financial is there, and moral they have explained here. Okay, simple. That is simple. Okay, just see, don't consider that, guys, that I am skipping this particular topic. See, this particular topic, you know, this particular topic. It is not like that. See, everything concept is simple. Only the thing is that they are just elaborating that. Okay, they are elaborating that. Ultimately, the concept is all over simple. So you may got other examples also. So if a question arises here now, see, if a question arises here, for example, to you, they have asked, tell me the 6 reasons why accident and incident should be investigated. Okay, what you will tell? First of all, sir, to avoid the reoccurrence, to find the cause, to identify the effectiveness of the control measure, to identify the other factors that may affecting the health of the workers. ओके, आफ्टर दैट टू आइडेंटिफाई, ये यू कैन सी हियर व्हाई इट इज हैपन, लाइक बिहाइंड द चेन, व्हाट वाज द चेन बिहाइंड देम एक्सीडेंट. ओके, टू आइडेंटिफाई द इफेक्टिवनेस ऑफ हिज कंट्रोल मेजर्स, टू आइडेंटिफाई लाइक व्हाट आर द डिफरेंट फैक्टर्स दैट आर कंट्रीब्यूटिंग टुवर्ड्स दैट एक्सीडेंट. ओके, लाइक दैट यू कैन गिव लॉट ऑफ रीजंस नाउ, वंस और टू टाइम्स इफ यू रीड दैट. नो, दिस इज द कॉन्सेप्ट पार्ट, कीप इन माइंड दिस वन, आई विल जस्ट यूज अ डिफरेंट पेन टू आइडेंटिफाई द कॉन्सेप्ट पार्ट. This yellow one is a concept part. Keep in mind, it is very, very important. Okay, all right. Now let's discuss about the benefits from investigating accident and incidents. Okay, let's come to my red pen. Guys, don't take tension. It's a as per my, because I think before 2 years I've studied this particular book. So it's very, very easy. If you just keep in mind, whatever the yellow highlights I'm giving you, you just keep in mind, you will clear this examination very, very easily. It's not a very big examination. I found it very useful and very interesting itself. Okay. Benefits from investigating accident and incident. What are the benefits I will get? Why I should put a lot of manpower, a lot of resources, a lot of time, a lot of equipments? Why? What's the reason? What are the benefits that I will get? Like, agar main accident investigation kar raha hu, incident investigation kar raha hu, to obviously mereko bande chahiye, mereko time chahiye hoga, mereko equipments chahiye honge. Main kyun lagaun? Mereko kya usse benefit hone wala hai? To wo yahan seekhenge hum. Theek hai? Dekho bhai,
ये इन लोगों को कुछ दिया हुआ है, यहाँ मेन पे आते हैं। द आउटकम्स ऑफ एन इन्वेस्टिगेशन कैन रिजल्ट इन कंपनी पुटिंग मेजर्स इन प्लेस टू प्रिवेंट द रिकरेंस ऑफ सिमिलर इंसिडेंट और इंसिडेंट इन द फ्यूचर। देखो भाई कैसा है ना, जब आप इन्वेस्टिगेशन वगैरह करते हो, ऑब्वियसली जो बाहर का लोग रहते हैं नॉर्मल पब्लिक, दे आर ऑल्सो एक्सपेक्टिंग दैट बिकॉज इट्स योर बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी। ठीक है, जब आप ये सब करते हो तो कंपनीज हैं, आपके जो कस्टमर हैं उनका ट्रस्ट पड़ता है कि भाई ये कंपनी अच्छी है, एक्सीडेंट इंसिडेंट होता है, ये लोग इन्वेस्टिगेट करते हैं, उसको छोड़ते नहीं है ताकि ऐसे ना हो उनके एक्सीडेंट इंसिडेंट। ठीक है, तो उससे मे बी आपका बिजनेस बढ़ सकता है। ठीक है, एक अच्छी रेपुटेशन बन सकती है कंपनी की, मे बी इधर योर रेपुटेशन कैन बिकम मोर गुड, ओके, योर रिलेशन विद योर कस्टमर्स मे बिकम मोर स्ट्रॉन्ग बिकॉज कंपनी इज ऑलवेज लाइक दोज कंपनीज, दोज वो आर गिविंग फोकस ऑन सेफ्टी, नॉट ओनली बिजनेस एंड बिजनेस, बिजनेस विल कम इफ योर बिजनेस रेजिलियंस इज गुड, बिजनेस विल बी कंटिन्यू एंड इट विल कम। ओके, आफ्टर दैट द कंपनी कैन अवॉइड बिजनेस लॉसेज इफ दे आर टेकिंग नीड ऑफ द आउटकम। ऑब्वियसली यार देखो कैसा है ना सेफ्टी का, देखो मैं तुमको एक चीज बता दूँ, इधर आ जाओ। एक टर्म होता है बिजनेस रेजिलियंस, मैंने भी इसी साल सुना था, मेरे बॉस ने मेरे को पूछा था कपिल तेरे को बिजनेस रेजिलियंस मालूम है क्या, मैं बोला सर सुना तो है लेकिन पता नहीं है, लेकिन बिजनेस रेजिलियंस मतलब कुछ नहीं होता है, बिजनेस कंटिन्यूटी होता है। ठीक है, बिजनेस कंटिन्यूटी बोले तो देखो यार क्या होता है, सभी को चाहिए, एवरीबडी वॉन्ट्स स्मूथ बिजनेस ऑपरेशंस। ओके, सो दैट्स वाई दे हैव इंटीग्रेटेड HSE, व्हाट इज दैट HSE, दे हैव इंटीग्रेटेड इनसाइड दैट। ओके, सो इफ HSE इज देयर दे विल इन्वेस्टिगेट इंसिडेंट एंड इंसिडेंट इंसिडेंट्स वॉट एवर आर हैपनिंग, दे विल पुट द कंट्रोल मेजर सो दैट विदाउट एनी प्रॉब्लम, विदाउट एनी इंटरफेरेंस ऑफ एनी एक्सटर्नल पार्टी, अवर ऑपरेशन शुड बी स्मूथ। अभी HSE नहीं रहेगा तो भाई कैसे बिजनेस कंटिन्यूटी हो सकती है, कैसे बिजनेस रेजिलियंस बन सकती है। ठीक है, सो बिजनेस लॉसेस को हम अवॉइड कर सकते हैं अगर हम अच्छा HSE मैनेजमेंट सिस्टम बना रहे हैं। पता चले HSE के कॉस्ट कटिंग के चक्कर में HSE को हटा दिया, कल के दिन कुछ एक्सीडेंट हो गया, बिजनेस बंद। Obviously, if something happens, what do you think that tomorrow one person, today one person, unfortunately something happened to a person today, आज कुछ किसी को हुआ, कल आप business run कर लोगे, not at all bro, it takes time to come out from these legal matters, okay, I hope you understood, no need to go too much inside that, okay, देखो अब कैसा हो गया यार book, how it is looking, like we have brought something, no issues, I hope you are enjoying this class guys, I'm going a bit slow. If this chapter also not completed today, no problem. But we will enjoy this class. We will go slowly, slowly. We will enjoy this class. Okay? After that, the development of health and safety culture within a company. Obviously, yaar, ye jab investigation aap log kar rahe ho, when you are doing investigation, it is an indicator of positive safety culture. People will think that, yaar, mera employer bahut safety ko wo karta hai, priority karta hai. My employer cares about safety. He is investigating all the incidents. He is providing PPEs. Okay, so this will make a like positive image regarding safety in your all workforce, that whatever is working in your company. Next, managerial skills will be developed during an investigation and these can be used in other departments within an organization. Obviously, jo bande aap lagaoge investigation karne ke liye, uska skill bhi develop hoga na bhai. Investigation ab aisa to hai nahi ki simply bhai humne pata laga liya isne wo kara hai. Theek hai, so investigation takes time generally. So us time pe aapke jo bande hain wo bhi obviously us skill, unpe ek skill acquire hogi, wo log इन्वेस्टिगेशन जो है उन्हें करना सीखेंगे, तो इट इज लाइक एसेट फॉर यू। ऑलराइट, नाउ देखो भाई दो इंपॉर्टेंट टर्म है, बहुत बड़ा दे रहेगा लेकिन सिंपल बनाते हैं इसे, लेट्स मेक इट सिंपल। फर्स्ट ऑफ ऑल, नियर मिस एंड डेंजरस अकरेंस। व्हाट इज नियर मिस? एनी सॉर्ट ऑफ इवेंट, अनवांटेड, अनएक्सपेक्टेड, अनइंटेंडेड इवेंट दैट हैव द पोटेंशियल टू कॉज हार्म बट इट इज नॉट रिजल्टेड इन एक्चुअल। सो कोई भी इवेंट जिसमें पोटेंशियल है कि भाई ये किसी का हाथ तोड़ सकता है, एनवायरनमेंट को एक अच्छा खासा नुकसान पहुंचा सकता है, डैमेज कर सकता है प्रॉपर्टी को, बट एक्चुअल में ऐसा कुछ हुआ नहीं। समझ लो आप जा रहे हो, यू आर वॉकिंग नॉर्मली, ओके, सम मटेरियल फ्रॉम अ हाइट फॉल्स इन फ्रंट ऑफ यू, सो व्हाट विल हैपन, यू मे गॉट इंजर्ड बट नॉट दिस टाइम, मे बी इन द फ्यूचर टाइम यू मे गॉट इंजर्ड बट नॉट दिस टाइम, सो दिट विल बी कॉल्ड एज नियर मिस। नॉट डेंजर अकरेंस क्या होगा? डेंजरस अकरेंस इज सिंपल, ओके, वेर यू कैन गेट अ डेफिनेशन ऑफ डेंजरस अकरेंस, एनी इवेंट, एनी सेफ्टी रिलेटेड इवेंट विल बी कॉल्ड एज डेंजरस अकरेंस। लाइक कुछ भी ऐसा डेंजरस हुआ, मतलब वो एक्चुअल में इतना ज्यादा कैटास्ट्रॉफिक नहीं हुआ, लाइक थोड़ा बहुत सेम ही रहता है। ठीक है, नियर मिस और डेंजरस का जो डेंजरस अकरेंस कॉन्सेप्ट है थोड़ा बहुत सेम रहता है। तो कुछ भी एक ऐसा इवेंट हुआ जो कि बहुत मतलब मेजर डिजास्टर में बदल सकता था लेकिन एक्चुअल में हुआ नहीं, दैट विल बी कॉल्ड एज डेंजरस अकरेंस। ओके, नाउ अगेन इन लोगों ने ये कोई देखो कॉन्सेप्ट नहीं है, ये दोनों कॉन्सेप्ट है बस, नियर मिस और डेंजरस अकरेंस का ध्यान में रखना, क्या क्या होता है इनका डेफिनेशन याद करके रखना, ठीक है, समझ के रखना। यहाँ पे इन लोगों ने बोल रखा है कि भाई अगर कुछ भी लाइक इफ समथिंग हैपेंस डेंजरस अकरेंस और नियर मिस एंड ऑल, यू शुड इन्वेस्टिगेट, यू शुड गिव अप इक्वल लेवल ऑफ इंपॉर्टेंस फॉर द इन्वेस्टिगेशन ऑफ सच ऑफ दैट। ओके, इतना आपको दिमाग में रखना है ये बात। नाउ लेट्स कम टू द कैटेगराइजेशन ऑफ द इंसिडेंट्स। व्हाट इज दैट?
कैटेगराइजिंग इंसिडेंट. नाउ एक्सीडेंट एंड इंसिडेंट, इंसिडेंट रिजल्ट इन आउटकम्स. अब आप सभी को पता है एक्सीडेंट एंड इंसिडेंट, इफ समथिंग हैपेंस सम सॉर्ट ऑफ आउटकम विल बी देयर. ओके, तो नाउ व्हाट दे विल डू इज बेस्ड अपॉन द आउटकम दे हैव डिवाइडेड देम. बेस्ड अपॉन द आउटकम दे हैव डिवाइडेड देम. बट बिकॉज इफ आउटकम इज स्मॉल वी डोंट नीड दैट मच बिग लेवल ऑफ इन्वेस्टिगेशन. If an outcome is very big, we need investigation. See here the statement. For example, an incident where someone can hurt by tripping over a discarded box. Like, कुछ रास्ते में जा रहे हो, you are walking in a way, some box is there. And a person tripped and got hit by a normal floor. So, at the time, you need a very small investigation. In comparison of another one where an escape of hydrocarbon gas can occur. Okay? Now, the outcome may be like that. See, injury only. Minor injury, significant injury, major injury, dangerous occurrence or near miss. These are the like outcome. Based upon that, we can divide which type of incident we have. Now, let's see the definition. What is that? Now, injury is a physical damage or harm which is suffered by a person. Injury मतलब क्या होता है? It is a condition sustained by a body result from an accident. मतलब कैसा होता है? Injury क्या होता है? Condition होता है. अब देखो कैसा है? Now my hand is okay. Okay, if I put a knife like that, what will happen? It is an injury. It is a condition because it is not permanent. It is a condition, temporary condition, which is sustained. My body have taken that because I have moved any sharp object in my hand. Okay, it is a condition sustained by my body. Result as accident. Now, accidentally, मैं कोई पागल तो हूँ नहीं कि हाथ में से चाकू मारूंगा. Obviously, वो कहीं ना कहीं से लगा होगा. उसका जो result है, मेरी body ने ऐसा खून निकल रहा है और कट गया. ठीक है, that is called a injury. Now, what is the meaning of minor injury? An injury which does not involve time of work. कोई भी एक ऐसी injury जिसके होने से आपको काम से दूर ना जाना पड़े. For example, मैं जा रहा हूँ normally, ऐसा करके कुछ lift करके जा रहा हूँ. ठीक है, गलती से मैंने देखा नहीं या फिर light चले गई, अंधेरे में जा रहा हूँ, मेरे दीवार से इसमें यहाँ पे लग गई. ठीक है, तो ये भी एक तरीके की injury है. Obviously, कभी आपके physical damage हो सकता है, कभी नहीं हो सकता है. नहीं भी हुआ तब भी injury कहेंगे. Pain भी हो रहा, that is also called injury. Now, अगर उस इंजरी के होने के बाद आपको काम से नहीं जाना पड़ रहा, यू कैन कंटिन्यू योर वर्क एज नॉर्मल, देन इट विल बी कॉल्ड एज माइनर इंजरी. ओके, आई होप इट्स क्लियर. नाउ सी गाइस, हियर दे हैव गिवन द केस स्टडी. सो व्हाट आई वांट इज एज असेसमेंट फ्रॉम योर साइड, यू शुड रीड दिस पर्टिकुलर केस स्टडी. ऑल्दो द क्वेश्चंस आर नॉट गोइंग टू कम फ्रॉम दिस पर्टिकुलर सेक्शन, बट डू हैव दिस इज योर एंड. ओके, आई एम नॉट गोइंग टू स्टॉप हियर. सी, आई जस्ट zoom इट फॉर यू. सो व्हाट यू कैन डू इज, इफ यू वांट टू स्टडी दैट नाउ, पॉज दिस वीडियो, स्टडी दैट. Whatever the doubts you have, put them in the comment section. Okay, now you can pause the video and study that now. Okay, I hope you will study that. All right, now significant injury. We have learned about minor injury. Now significant injury. Significant injury is one which is not major but which results in injured person being away from work or unable to carry out the full range of normal duties. Now, कैसा हुआ कि आपके injury लगे? ठीक है, इंजरी का आउटकम ये है कि आप जो फुल एफिशिएंसी से अपना काम करते थे, यू आर डूइंग इट बाय फुल एफिशिएंसी, नाउ अब आप नहीं कर सकते, आपकी एफिशिएंसी हाफ हो जाएगी. पहले मान लो एक साथ आप क्या करते थे, दो बॉक्सेस को उठा के लेके जाते थे, आपके हाथ में लग गया, अब आप एक हाथ से एक ही बॉक्स लेके जाते थे. तो ये एग्जाम्पल होगा सिग्निफिकेंट इंजरी का. किसका? सिग्निफिकेंट इंजरी का. मेजर इंजरी, मेजर इंजरीज आर दोज विच कैन बी रिगार्डेड एज सीरियस थ्रेट ऑफ अ पर्सन. ऑब्वियसली यार, किसी के लग गया 10-15 दिन के लिए, वो घर पे गया, या फिर मान लो एक दो दिन के लिए भी गया, तो इट विल बी कॉल्ड एज अ मेजर इंजरी. ऑब्वियसली उसको लॉस होना भाई. ओके, नाउ थोड़ा आउटकम डेंजरस अकरेंस भी देख लेते हैं. एक इंसिडेंट ऐसा होता है जिसमें कि डेंजरस अकरेंस मानी जाती है. ठीक है, उसका आउटकम अ डेंजरस अकरेंस और डैमेज ओनली इज एन इवेंट दैट हैपन्स विच हैज नॉट रिलेवेंट इंजरी टू एनी वन बट विच कुड हैव डन. देखो भाई ये, ठीक है, जिस जिसको डाउट था ना पहले नियर मिस और डेंजरस में अकरेंस में, वो ही देख लो. कोई भी एक ऐसा इवेंट, ठीक है, जिसमें कि पोटेंशियल था, ठीक है, पोटेंशियल था करने का, डैमेज करने का, हैव द पोटेंशियल टू कॉज हार्म बट इट इज नॉट एक्चुअली रिजल्टेड. सो फॉर एग्जांपल, आई हैव दिस पर्टिकुलर डिजिटल पैन. इफ आई थ्रो दैट पर्टिकुलर डिजिटल पैन टू माय कैमरा, इट हैव द पोटेंशियल टू डैमेज माय कैमरा. ये इस पर इतना पोटेंशियल है कि मेरे कैमरा को डैमेज कर सकता है. ओके, बट अनफॉर्चुनेटली दिस पर्टिकुलर पैन मिस्ड माय कैमरा एंड फ्लो अबव आउट ऑफ पैन. इट विल बी कॉल्ड एज डेंजरस अकरेंस. पोटेंशियल था लेकिन मिस करके उसके ऊपर से निकल के चले गया. डेंजरस अकरेंस एग्जांपल. सो देखो एग्जांपल कुछ दिए हुए हैं. सम एग्जांपल्स आर देयर, अ फायर और एक्सपोजर नॉट रिजल्टिंग इन इंजरी. सी, एन एस्केप ऑफ फ्लेमेबल और टॉक्सिक गैस वेपर, वेपर ऑफ फ्लूइड. सो दीज आर सम एग्जांपल दैट यू कैन रीड ओवर हियर. ओके, ऑलराइट. नाउ लास्ट वन, आउटकम नियर मिस. इट मींस दिस इज ऑल्सो वन टाइप ऑफ इंसिडेंट.
अ नियर मिस इज एन अनप्लैंड इंसिडेंट एक्सीडेंट और इमरजेंसी विच डज नॉट रिजल्ट इन एन इंजरी. देखो दिस इज द डेफिनेशन दैट आई टोल्ड यू इनिशियली इटसेल्फ एंड देयर दैट इज गिवन. सो दिस इज द लाइक कॉन्सेप्ट दैट यू नीड टू कीप इन माइंड. मे बी दे विल आस्क यू व्हाट इज द मीनिंग ऑफ नियर मिस. व्हाट इज दैट नियर मिस. सो कीप इन माइंड दिस वन. ओके सो यू कैन सी हियर वन पर्सन इज फॉलिंग, वन पर्सन इज गोइंग एंड सम मटेरियल्स आर फॉलिंग ऑन दैट. नाउ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ओपन योर माइंड्स गाइस. नाउ ओके ट्रेनिंग फॉर द इन्वेस्टिगेशन टीम. यू वॉन्ट टू इन्वेस्टिगेट द इंसिडेंट और एक्सीडेंट, यू नीड टू प्रिपेयर अ टीम. अल्टीमेटली एज अ सिंगल पर्सन यू कैनॉट डू दैट, इट्स अ वेरी डिफिकल्ट टास्क. उसके लिए एक टीम बनाना रहेगा. अब टीम कैसे बनाओगे, कैसे ट्रेनिंग दोगे, ये चीजें हम डिस्कस करेंगे एलिमेंट नंबर 1.1.8 में. ठीक है. एनी एक्सीडेंट इंसिडेंट इन्वेस्टिगेशन विल इन्वॉल्व अ टीम ऑफ पीपल विद डिफरेंट स्किल्स डिपेंडिंग ऑन वेयर दे वर्क. ऑल विल हैव अ प्रीवियस ट्रेन एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन. अ टिपिकल टीम विल इंपोर्ट सी. यू आर वर्किंग इन अ प्रोसेस इंडस्ट्री और ऑयल एंड गैस इंडस्ट्रीज. यू कैन नॉट टेक द पर्सन दोज हु आर वर्किंग इन वेयर फूड इंडस्ट्री और फार्मा इंडस्ट्री टू इन्वेस्टिगेट सच सॉर्ट ऑफ इंसिडेंट्स. यू नीड टू टेक फ्रॉम इनसाइड फ्रॉम योर इंडस्ट्री साइड सम पर्सन. ओके सो नॉर्मली कैसा रहता है, नॉर्मली विद इन अ इन्वेस्टिगेशन टीम these sort of persons are involved. Operations team leader, or you can call project lead or service lead. Okay, field or platform safety officer, or you can call it offshore safety officer. Safety officer is important now. Safety representative like safety supervisor, safety stewards and all. Area authorities like area in charges, senior onshore manager. They are totally taking the example of offshore industry. Keep in mind, after that specialist inspectors. What is that? Specialist inspectors. Those who are specialized in carrying out investigations. After that, tool pusher, like this is the one of the designation, एक ऐसा designation है जो मतलब offshore में use होता है. तो बात करेंगे आगे जाके कुछ chapters आएंगे offshore specific, तब बात करेंगे. ठीक है. The investigation team will need to have information and training regarding. अब देखो आपने team तो बना ली, आपको पता चल गया किस किस को रखना है. Now inside that team, what you need to provide the information that is given here. This is the information that you need to provide to the investigation team. All right. First of all, their roles and responsibilities, why they are being selected inside the investigation team. What is their roles and responsibilities? After that, how to identify which event need to be reported. Okay, because every type of event have its like different sort of outcomes. So which type of event to report, which type of event does not need to report. After that, how to complete documentation, what are the different documentation that is involved inside an investigation. Ab investigation ho rahi hai to obviously document to karoge na, mails ke through, कोई फिजिकल फॉर्म्स के थ्रू. सो क्या क्या होता है वो एक्सीडेंट बुक रेगुलेशंस, एक्सीडेंट को कैसे रेगुलेट करना है, मतलब किस तरीके से इन्वेस्टिगेट करना है. डॉक्यूमेंट एंड फॉर्म्स रिलेवेंट टू द इन्वेस्टिगेशन इंटरनल एंड एक्सटर्नल. व्हाट आर द डिफरेंट डॉक्यूमेंट दैट वी विल बी यूटिलाइजिंग ड्यूरिंग अ एक्सीडेंट और इन्वेस्टिगेशन. इंपॉर्टेंस ऑफ रिपोर्टिंग एक्सीडेंट इंसिडेंट. अब उनको थोड़ा बहुत एक अंडरस्टैंडिंग दे दो एक्सीडेंट इंसिडेंट होते क्या, उनको रिपोर्टिंग करना क्यों जरूरी है. अब इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो उसे किसे देना है और कैसे समझना है, तो ये सब उन्हें पता रहना चाहिए. ठीक है. Now, कैसे करोगे भाई. देखो टीम बना ली, यू हैव प्रिपेयर्ड अ टीम, यू हैव गिवन द इन्फॉर्मेशन टू देम. ठीक है. हाउ यू विल कैरी आउट द इन्वेस्टिगेशन नाउ वी विल नो. लेट मी सेलेक्ट अनदर कलर फॉर यू. ऑलराइट. द एक्सीडेंट इंसिडेंट इन्वेस्टिगेशन दीज देयर इज जनरली एक्सेप्टेड फोर स्टेज प्रोसेस टू इन्वेस्टिगेट एक्सीडेंट एंड इंसिडेंट. सिंपल है, देखो कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है. ओनली फोर स्टेप्स आर देयर दैट यू नीड टू फॉलो इफ यू वांट टू इन्वेस्टिगेट एनी सॉर्ट ऑफ एक्सीडेंट और इंसिडेंट. First of all, step number one, gather the information. Yaar, go to the field, take different sort of measurements, take the photos, take the videos, take the sketches, plans, interviews, but gather the information. What is that? If you want to investigate the accident or incident, first of all, you need to come here, gather information, or you can call it GI, from different sources, through photos, okay? Sketches, videos, और इंटरव्यूज. ठीक है. मेजरमेंट्स. सो दिस आर द डिफरेंट थ्रू विच यू कैन गेट द इंफॉर्मेशन. ओके. आफ्टर दैट स्टेप नंबर टू, एनालाइज द इंफॉर्मेशन. गॉट द इंफॉर्मेशन, नाउ ट्राई टू एनालाइज दिस इंफॉर्मेशन. हाउ दैट पर्टिकुलर, कैसे हुआ होगा एक्सीडेंट. देखो अब जरूरी नहीं है कि एक्चुअल में जैसा आप वैसे ही सोचोगे, थोड़ा बहुत उसके पास आस पास रहोगे, 80-90% रहोगे. ठीक है. बट यूज योर माइंड. You need to analyze what will be the reason, what was the reason, how the things had previously. Okay, you need to make some assumption.
स्टेप थ्री आइडेंटिफाई द रिक्वायर्ड मेजर्स. आपने पता लगा लिया लाइक दिस वॉज अ स्टैंडर्ड मे बी बिकॉज ऑफ दैट ओनली द एक्सीडेंट वॉज हैपन. गिव द कंट्रोल मेजर्स एंड योर कंट्रोल मेजर्स शुड बी एज लो एज रीजनेबली प्रैक्टिकेबल. इट शुड बी एज लो एज रीजनेबली प्रैक्टिकेबल. वी विल स्टडी दैट मोर डीपली इन द अपकमिंग चैप्टर्स. व्हाट इज दैट अलाव. मे बी मल्टीपल टाइम्स यू हैव हियर दैट वर्ड अलाव. स्टेप नंबर फोर फॉर्मुलेशन ऑफ एन एक्शन प्लान एंड इम्प्लीमेंटेशन. नाउ आपने कर लिया ये, अब उसको डॉक्यूमेंट करना है. मेक अ MON. या दिस वॉज द इन्वेस्टिगेशन, दिस वॉज द रिपोर्ट, दिस वॉज द लाइक पॉसिबल रीजन वाई दैट वॉज हैपन, दिस वॉज द इमीजिएट अंडरलाइंग एंड रूट कॉजेज एंड दीज आर माई कंट्रोल मेजर, दिस इज द टारगेट डेट, दिस इज द रिस्पॉन्सिबल पर्सन. इतना कुछ करना पड़ेगा अपने को. ठीक है, अब देखो यार सिंपल है. आई एम नॉट गोइंग टू कवर दैट बिकॉज वॉट एवर द मैंने आपको जो बताया ना इसमें एवरीथिंग दे हैव कवर्ड हियर. सी सिक्योर अनडिस्टर्ब अंटिल, ये आपको पता है यार. आप कभी भी इन्वेस्टिगेट करने जा रहे हो, ठीक है, कुछ भी एक्सीडेंट करने इन्वेस्टिगेट करने के लिए जा रहे हो, तो उस टाइम पे आपको पता है कि समथिंग हैपन्स, प्लीज डो नॉट डिस्टर्ब द सीन, रीच एज फास्ट एज पॉसिबल. सिंपल स्टोरी आप इसे पढ़ सकते हो. ठीक है, डजेंट मेक्स अ सेंस. ओनली ये चार कॉन्सेप्ट है, दीज फोर आर द इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट दैट यू नीड टू कीप इन माइंड. व्हाट इज दैट? कीप इन माइंड. सो नॉट गोइंग टू कवर दैट, यू कैन रीड दैट, बट ऑल्दो इट इज इंपॉर्टेंट. ओके, यू कैन रीड दैट. सी here they have just explained all these. See, but एक important चीज़ है ये ध्यान में रखना. When we are gathering the information as per the step one, you need to ensure that where it happened, accident किधर हुआ था, when it happened, what was the time, like किस time पे हुआ था, who was involved, कौन कौन उसमें involved था, like his friends, those who are working nearby area, what was involved, actually किस चीज़ पे हुआ था, किसी machinery पे कुछ काम करते हुए क्या काम था, वो सब चीज़ होगी. ठीक है, ऑब्जर्वेशन टेक्निक्स, गुड ऑब्जर्वेशन शुड इंक्लूड, ये एक इंपॉर्टेंट है. ऑब्जर्वेशन जब साइट पे जाओगे इन्फॉर्मेशन गैदर करने के लिए, तो ऑब्वियसली आपको ऑब्जर्वेशन तो करना पड़ेगा, तो उस टाइम पे व्हाट आर द गुड थिंग्स, गुड ऑब्जर्वेशन स्किल्स दैट यू नीड टू कीप इन माइंड. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको आराम से लेना है, कुछ हड़बड़ी नहीं करना. यू नीड टू टेक योर प्रॉपर टाइम टू गेट गुड ऑब्जर्वेशन. यू डोंट रन लाइक टू द साइट. ओके, इट विल नॉट हेल्प यू. आफ्टर दैट यूज ABBI टेक्निक, अबव बिलो बिहाइंड एंड इनसाइड. हर चीज़ को देखो ध्यान से. हैव एन ओपन माइंड, थोड़ा ब्रॉड करके सोचो. यू नीड टू थिंक अ बिट वाइडली ब्रॉडली इफ यू वांट टू गेट गुड एविडेंसेस. ओके, आफ्टर दैट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम पर्सपेक्टिव. व्हाट आर द गुड टेक्निक्स दैट यू शुड इंक्लूड व्हेन यू आर टेकिंग द इंटरव्यू ऑफ अ पर्सन हु इज इन्वॉल्व इन अ एक्सीडेंट और इंसिडेंट. ठीक है, ये देख लो. यूजिंग एन इंटरव्यू स्टाइल विच डज नॉट रिफ्लेक्ट अ ब्लेम कल्चर. जब भी आप किसी बंदे का जो कि उससे रिलेटेड हो सकता है उसका इंटरव्यू ले लो, थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हो, बिकॉज वो बंदा मे बी उस एक्सीडेंट सीन पे इन्वॉल्व होगा. दैट पर्सन मे बी इंक्लूडेड इन दैट एक्सीडेंट सीन. इफ यू वांट टू गेट सम इन्फॉर्मेशन फ्रॉम दैम, यू नीड टू यूज अ सर्टेन प्रोसीजर. ओके, सो दैट पर्टिकुलर प्रोसीजर आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू हियर. ऑलराइट, नाउ यू नीड टू यूज अ मेथड थ्रू विच यू शुड नॉट ब्लेम एनीवन. ओके, इट शुड बी वेरी क्लियर टू हिम दैट इफ यू विल टेल मी द इन्फॉर्मेशन व्हाई इट वॉज हैपन, व्हाई हु वॉज इन्वॉल्व, आई विल नॉट ब्लेम एनीवन. ओके, इट विल बी विद यू एंड. ओके, आफ्टर दैट आस्किंग क्वेश्चन इन विच अ वे इंटरव्यूअर फील इंटीमेटेड. मतलब फील इंटीमेटेड और अनकंफर्टेबल. ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछने का उससे, उसको प्रॉब्लम है. ठीक है, नाम बता उसका, कितने बजे हुआ, कौन था, तू क्या कर रहा था. डोंट यूज दिस लैंग्वेज. बी फ्रेंडली विद हिम, नॉट टू मच बट बी फ्रेंडली विद हिम, सो दैट वो आपके संग थोड़ा कंफर्टेबल और आपको क्वालिटी आंसर्स दे सके. ठीक है, इंकरेजिंग कॉपरेशन, अलाउंग विटनेस टू स्पीक ओपनली इन देयर ओन वर्ड्स. उसको बोलो भाई जैसा तेरे को बोलना है वैसा बोल. ऐसा कुछ इंग्लिश में मत बोलो उसको, उसको मत बोलो कि तमिल में बोल. तेरे को हिंदी आता तो हिंदी में बोल, बंगाली आता बंगाली में बोल. ठीक है, आपको नहीं आता किसी और को बुलाओ, वो समझ सके. ठीक, प्रोमोटिंग अ पॉजिटिव एटीट्यूड टू द रीजन. अब ये नॉर्मली दिया हुआ है, ये देखो लाइक प्राइवेट एक रूम में ले जाओ उसे, वहाँ पे पूछो, सबके सामने मत पूछना उसे. ठीक है, तो ये सब और लास्ट में से थैंक यू कहना, ये भी इंपॉर्टेंट है. अब इन्होंने बताया कि क्या क्या आप लोग को रेफर करना है, तो वो सब चीज़ें एक बार देख लेना, बट ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है. और देखो गैदरिंग इन्फॉर्मेशन, ये सब सोर्सेज बता चुका हूँ, CCTV कवरेज प्लान्स एंड डायग्राम फिटनेस, वो सब चीज़ें ऑलरेडी मैंने बोला, तो जस्ट वन टाइम उसको एक बार पढ़ लो ना, तो अच्छी तरीके से दिमाग में आ जाएगा. नाउ सेकंड थिंग, उसको एनालाइज कैसे करोगे. तो एनालाइज के लिए इन्होंने कुछ स्टेप्स दे रखे हैं. बी ऑब्जेक्टिव एंड अनबाइज, मतलब किसी के प्रेशर में मत रहो, ओपनली उसे एनालाइज करो. आइडेंटिफाई रूट कॉजेस. रूट कॉज मेन चीज कैसा होता है पता है, एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन का, यू नीड टू आइडेंटिफाई द रूट कॉज. व्हाट वाज द एक्चुअल कॉज, इफ वी डिस्टर्ब, इफ वी कट दैट पर्टिकुलर रूट कॉज, वी कैन स्टॉप द रीअकरेंस ऑफ दिस एक्सीडेंट एंड इंसिडेंट. सो यू नीड टू वर्क ऑन दैट. ओके, और नॉर्मली बाकी सेम है. देखो यार, इमीजिएट अंडरलाइंग कॉज वगैरह आपको पता लगाना है. इमीजिएट अंडरलाइंग एंड रूट कॉज सभी को पता होगा, नहीं पता तो एक बार आयुष को रेफर कर लेना, बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है. ठीक है, समझ गए ना. रिस्क कंट्रोल मेजर्स,
यहाँ पे इन लोगों ने इसका मतलब बता रखा है दैट आई हैव एक्सप्लेन्ड यू हियर ओके व्हाट इज लाइक हाउ टू गिव द कंट्रोल मेजर्स बट यू नीड टू कीप इन माइंड व्हेनेवर यू आर गिविंग द रिस्क कंट्रोल मेजर इट शुड बी एज पर द हायरार्की ऑफ कंट्रोल लाइक एलिमिनेशन सब्स्टिट्यूशन इंजीनियरिंग कंट्रोल एडमिन कंट्रोल एंड पीपीईज व्हाट इज दैट पीपीईज तो ये इस हायरार्की में होना चाहिए. Now fourth, this is important. The accident and incident investigation step for formulation of action plan and its implementation. Now देखो कैसे जब भी आप action plan बना रहे हो ना तो उसके smart objectives होने चाहिए. कोई भी देखो plan जब आप बनाते हो तो उसके objectives होते हैं. HSC management plan बनाते हो उसका एक objective होता है. If you are making a HSC management plan, there will be some objectives. Making a summer working plan, there will be objectives. So like that, when you are formulating an action plan after investigation, there will be some sort of objectives will be there. So these objectives should be smart. Smart means specific, measurable, achievable, realistic and time scales. Matlab simple hai, whatever the objectives you are setting that they should be specific. Okay, they should give a clear indication what actually needs to run. Specific means actually what actually we need to do. Generally you will tell me Kapil carry out the inspection for 1 month. That is not realistic here. That is not specific. If you tell me Kapil carry out 30 inspections within a month, yeah, what? 1 day, one inspection, covered. Target achieved, measurable, we can measure them. Okay, it should be in a numeric form so that we can measure them. Achievable, it should be realistic. Okay, achievable, we can achieve that. Don't give that carry out 190,423 inspections within a month. Not possible at all. God, what you will do in that? Okay, it should be achievable, realistic. Okay, it can be done. You cannot tell that a person that carry out the inspection of each and every equipment that is small to small equipment that is present inside your workplace. It's not realistic, yaar. Time scale. You need to give a time scale, yaar. Within like 30 days, the time scale. In that, we need to carry out the inspection. This is a time scale. You need to give the time scale for that also. Now, accident incident investigation analyzing the causes. Now, what are the different causes that may come outside? Okay, we will now take a more detailed look at the process analyzing the cause of incident. Cause of incident can be categorized into three types: immediate, underlying and root cause. As I told you previously, there three reasons are there why accident and incidents happen: immediate, underlying and root cause. We will discuss them now. What are they actually? Immediate cause are generally unsafe factor, unsafe condition. Any accident that you will see happen, there will be some UIUC will be there. Unsafe factor and unsafe condition will be there. So if you found any of them, they will be called as immediate cause. Because of that, immediately the accident incident happen. After that, underlying causes are generally procedure failures. If a certain SOPs are there, SWPs are there, if a person is not following them, because of that any particular accident happens. So this particular reason will be called as underlying cause. If any procedure got fails, okay, एक machinery है, उसको use करने के लिए 10 steps हैं. आप बोल रहे हो नहीं मैं 2 step में करूँगा. तो procedure fail हो रहा है और पक्का accident incident होगा एक दिन. That will be called as underlying cause. रूट कॉज ये थोड़ा रिलेटेड रहता है मैनेजमेंट सिस्टम फेलियर से. लाइक मैनेजमेंट कैसा है, मैनेजमेंट ने ध्यान नहीं दिया भाई एसओपी यूज कर रहे हो कि नहीं. मैनेजमेंट के फेलियर से होते हैं वाली कॉजेस. और इनको अगर आप सही कर लो, इफ यू आर एबल टू रेक्टिफाई रूट कॉजेस, देन यू कैन कंट्रोल द एक्सीडेंट वेरी इफेक्टिव. यस, इसी को सही करना बहुत मतलब चैलेंजिंग टास्क रहते हैं, रूट कॉज को सही करना. ठीक है, आफ्टर दैट कैसा है भाई रूट कॉज वगैरह ये सब हम पढ़ चुके हैं. कॉजेस ऑफ एक्सीडेंट ना देखो कैसे है. Analyzing the cause of an accident. ये जो है ना, this one. Now they have given one example of one person. This, I think Joe story. Yeah, it was C. Joe. So this is the second. What is that? Second assignment for you. I am going to give you homework also. This is the second assignment for you. You need to study that and give the answer of this question in your own language. They Nibosh Ayoji have given in their own language. You need to give that in own language. Now see, one important thing is that you need to do. Now come here from this investigation. Yeah, after that there is one CTD. What is that? Causality diagram. You will understand that. Now maybe you will not understand. See, immediate cause scheduled by emission of steam, or what is that? After that, root cause, lack of proper induction, okay, training, maintenance, what is that? You will understand, but it is simple. Once you will complete that assignment number 2, okay, it is very easy. When I was also reading this book, I have done this assignment. Okay, when you will study that, you will be able to give the answer question. You can understand this quadratic diagram, tree diagram very easily. Okay, if not, kindly let me know. I will clear that. Okay, now come here.
एक्सीडेंट इंसिडेंट रिपोर्ट फॉर्म्स. नाउ यू हैव डन एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन, ठीक है. नाउ यू नीड टू रिपोर्ट देम वेरी नाइसली. हाउ यू विल रिपोर्ट, नाउ आई विल टेल यू. Oh wow, new pen. All right, let's take another one. This is looking a bit different. There are many kind of accident incident report forms, but all do the same job. देखो कैसे है, company, if you are going to different different companies, there will be different type of forms will be there. But the purpose of all them is same. Ultimately, to report the incident, to document that in the proper format. That is the purpose. Okay. They all include the findings of the investigation team and determine the cause of the incident. They also provide recommendation to prevent. Sab cheez, whatever I told, you know, everything you need to document inside that. For example, ek accident hua, like kitne baje hua, kahan pe hua, kaun involved tha, kaise interview liya, kitne log involved the, kya injury hui bande ko, kitne din ke liye gaya, kya insurance hua, kya reason tha, immediate kya tha, underlying kya tha, root kya tha, uske baad kya aapne recommendation dale. टारगेट डेट क्या डाली, उसका चीफ कौन करेगा, एवरीथिंग वट एवर आई टोल्ड यू नो दिस थिंग्स, दिस थिंग विल बी सेटेड इन अ पेपर इन अ प्रॉपर फॉर्मेट. सो यू कैन इजिली यूटिलाइज दैट बिकॉज ऑल दिस थिंग्स यू कैनॉट कीप इन योर माइंड. और मे बी यू मे बी नोइंग, सम अदर इंजरीज मे नॉट बी नोइंग. सो दिस थिंग विल बी डॉक्यूमेंटेड एंड इट विल बी यूज एज अ एक्सीडेंट इंसिडेंट रिपोर्ट फॉर्म्स. नाउ देर आर ऑल्सो वेरियस कंप्यूटर प्रोग्राम्स विच हैव बीन डेवलप्ड टू रिकॉर्ड एंड एनालाइज डाटा वट एवर द फॉर्मेट दे स्टेट. सो जनरली एक्सीडेंट इंसिडेंट फॉर्मेट के अंदर क्या होता है, ये होता है देखो वट हैपन, मतलब क्या हुआ था, वट एक्चुअली हैपन, इंजुरी लॉसेज और कॉस्ट, हाउ मच वाज गॉन, हाउ इट हैपन, लाइक दे विल बी आस्किंग द चेन ऑफ इवेंट्स, वाई इट हैपन, द रूट्स, ऑब्वियसली वाई इट हैपन, दे आर आस्किंग यू थ्री कॉजेज, इमीजिएट, अंडरलाइंग एंड रूट कॉजेज, रिकमेंडेशंस एज अ पर्सनल लेवल, एज अ सेफ्टी पर्सनल लेवल, वट आर द रिकमेंडेशंस यू मेड. Whether they are as per LR, as low as reasonably practicable or not, or simply you make it, make them in the year itself. Okay. Now, an efficient recording system. Now, आपका जो system है, जो document आप बना रहे हो, वो efficient है कि नहीं? Simply एक form बनाने से नहीं होता. A form should be efficient also. System is effectively effective or not will be depend upon these things. Ensure the information is correctly and accurately presented. You need to present that in a short and sweet manner. Okay, आपको वहाँ पे कोई paragraph कोई ऐसे नहीं लिखना है, छोटा लिखना है ताकि किसी भी बंदे के समझ में आ जाए. You need to write in a very sweet and simple manner so that people can understand very easily instead of reading an essay. Allow the data to be analyzed easily in order to discover common cause of trends. If you able to put some sort of graphs, that will be very useful. Okay, so we can analyze any sort of trends or like any sort of previous accident and incident of same type that was happened. Ensure data which may be required for future reference is included. उस data से include कर सकते हो, maybe जो future reference के लिए utilize हो, कितने बंद किस level का injury हुआ, ठीक है, कितने देर में report गया था, कुछ होता ना critical data that you need to keep in mind. Identify issues which may help prevent any recurrence of the accident. Yeah, mostly your application form or incident reporting form include the reason section why it was happened, so that we can just come out with the major things. Okay, how much we have covered? I think we have covered around 50-40%. Yeah, we are just about to cover this chapter, complete this chapter. All right, now element number 1.2. The importance of learning lessons from major incidents, management, cultural and technical failures that may lead to such incident. Okay, अब ये सेकंड वाला पार्ट है, हमें क्यों लर्न करना चाहिए इंसिडेंट और इंसिडेंट से, उन्हें क्या फायदा है, ठीक है, वो देख लेते हैं. 1.2.1 लर्निंग द लेसन्स. द लेसन्स लर्न फ्रॉम एक्सीडेंट एंड इंसिडेंट ऑल कंट्रीब्यूट टू द फाइंड टू द बिल्डिंग अप ऑफ नॉलेज एंड एक्सपीरियंस विच कैन हेल्प इन अवॉइडिंग द रिपीटेंस ऑफ सच इंसिडेंट. देखो आपको एक चीज पता है कि इस वजह से हुआ, और तभी भी वो एक्सीडेंट इंसिडेंट हो रहा है, इफ यू नो दैट बिकॉज ऑफ दैट पर्टिकुलर रीजन माई एक्सीडेंट एंड इंसिडेंट हैपेंड एंड अगेन इट इज रिपीटिंग इन द फ्यूचर, so that is your mistake. You cannot learn from that. If you are not learning, you are totally outdated. You need to learn always. When you are going through any case study, any accident incident, you should always learn. Yeah, that's a very good practice. Okay, now accident in the oil and gas industries can be catastrophic. Obviously oil and gas industry mein aisa to nahi ki chuha aake kuch paper kaat gaya, ye incident ho gaya, ye kuch ho gaya, wahan pe hamesha bade type ke hote hain. Major scale accidents happen every time in oil and gas industries. Popular examples: Deepwater Horizon, major oil spill, Piper Alpha. Who can forget about here? Bunsfield accident. So these are very three popular. So if you are interested, it's my personal advice to you: go to internet, search Deepwater Horizon,
पाइपर अल्फा एंड बंसफील्ड ऑल्सो, ठीक है. एक्सीडेंट नॉलेज एंड एक्सपीरियंस फ्रॉम एक्सीडेंट, ओके. वॉट एवर द लेवल ऑफ एक्सीडेंट इंसिडेंट विल बी दैट, यू नीड टू ऑलवेज लर्न फ्रॉम दैट. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, सी हियर. लर्निंग लेसन फ्रॉम इंसिडेंट कैन बेनिफिट टू मेन एरियाज. नाउ हाउ इट कैन बेनिफिट यू, लर्निंग फ्रॉम एक्सीडेंट एंड इंसिडेंट, हाउ इट कैन बेनिफिट यू, टू लेवल्स, लोकली एंड मोर वाइडली. द पीपल डायरेक्टली इन्वॉल्व इन ऑर्डर टू प्रिवेंट अ रीकरेंस ऑफ द इंसिडेंट, लाइक फॉर एग्जाम्पल यू आर वर्किंग इन अ वेरी बिग कंपनी, मल्टीनेशनल कंपनी, ओके. इंसिडेंट हैपन इन यूरोप फॉर एग्जाम्पल, इफ यू आर लर्निंग फ्रॉम दैट, दैट विल बी कॉल्ड एज लोकल, या यू हैव लर्न दैट. नाउ इन योर सेम कंपनी इटसेल्फ, वन साइट इज देयर दैट इज अवेलेबल इन अनदर कंट्री, मे बी इन न्यू दिल्ली और समवेयर एल्स, ओके. देयर ऑल्सो इंसिडेंट हैपन, बट यू आर नॉट लर्निंग, यार इट हैपन इन न्यू दिल्ली, हाउ इट कैन हैपन इन अगेन इन माई कंट्री, नो चांसेस. दैट इज अ बैड प्रैक्टिस, यू नीड टू लर्न वेरी वाइडली. इवन इफ इट एक्सीडेंट इज हैपनिंग अपार्ट फ्रॉम योर कंपनी, अनदर कंपनी, दैन ऑल्सो यू शुड लर्न फ्रॉम दैट. मे बी हु नोज यार, इट मे हैपन, ओके. Okay, and whatever the accident incident happening, you must share the report with your guys also, other persons also, so they can also learn by you. Lessons learning locally, now they have just explained that, yeah, same thing. At the end of the investigation, there will be a dissemination of the conclusions arrived from all the information, for example, for the management organization. Yeah, it's simple, you can just read that, that is not important, but you should keep this particular concept in mind. How we can learn from accident and incident, two types, locally or widely, okay. So just they have given in, it's a very diverse format, okay. See, very wide format they have read that, given that, that you need to keep in mind, just read that, okay. Now let's come to the revision questions for element 1. Now we will check that whether, because here one we will come to end, okay. Learning outcomes are there. What is that? Learning outcomes is there. Okay. If you are able to give the answer of these questions, then your class in which now you have studied, it's successful for you. That is the reason. Doesn't matter. Everything you have mugged up, but you are not able to give the answer of these questions. Totally waste. This is the actual reason. Now, we will try each and every question. Each and every question we will try and try to give the answer. If we are succeed in 3 questions, our class is successful. Alright, let's start. Explain what are the main purpose of accident investigation are. Why we need to carry out the accident investigation? First element, first topic itself. Because of 2 reasons, they haven't asked any particular 2 or 3. We will give 4. Because to identify the root cause, to identify the cause why it was happened, to avoid the reoccurrence, to identify what are the procedure that was failed, to identify what are the different like cold, heat and other things are affecting the health of the workers. Simple. That is the answer. Point wise you can give. Okay. Question number 2. Part A. Identify 4 steps in an accident and incident investigation. So what are the 4 steps to identify or to investigate any accident? Gather the information. Analyze the information. After that, recommend the control measures. After that, review that. Okay. It's like that now. Great. After that, when gathering information, what are the following 6 sources that can be used to gather the information? So what are the 6 sources? Let's discuss one by one. CCTV footages, okay. After that, what is that? Photographs, measurements, documentations, sketches, interviews. You can get some information. These are 6, and it can be more, around 10 to 15 I've given already there. You can get more. This one also completed. Question number 3, part A. What is the meaning of near miss? Any sort of unintended, unexpected event that not result in any sort of loss of life, loss of property and damage to environment. Simple. That is also finished. Explain why near miss should be investigated. Simple answer, sir. If a near miss you are not investigating, maybe this particular near miss may become accident in the upcoming future. That was the reason. Simple. We have completed that. Our class is successful, guys. I hope this particular thing is useful for you. So we have covered successfully first element of this particular NIBOSH oil and gas operational safety. I hope you enjoyed this element, guys. If you enjoyed, kindly let me know whatever the doubts you have in the below section. Okay. So today we have covered learning from incident. So tell me how you like the class.
whether it is useful for you or not. If you have any suggestion, put them in the comment box. Whatever the questions you have, you can also put them in the comment box. So we will be coming with the next chapter tomorrow, okay, regarding Nebosch oil and gas operation safety. So this was the end of this class. I hope this was useful for you. So till then, for the next class, namaskaram.